भाई यार क्या प्रीमियम डिजाइन है यार इसका। कौन मानेगा इसे कि ये 6,500 रुपये का है। तो गाइस आगे वाली वीडियोस के पार्ट पे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि हमारे चैनल को ग्रो होने में हेल्प हो, क्योंकि वीडियो लाइक करने से एल्गोरिदम हमारी वीडियोस को आगे पुश करेगा। तो स्टार्ट करते हैं जल्दी। हेलो दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉन टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइस आज हमारे पास है चीपेस्ट डॉल्बी साउंड बार, वो भी क्वालिटी वाला। तो देख सकते हैं भाई डब्बे पे क्या लिखा है। डब्बे पे लिखा है जेब्रॉनिक्स डॉल्बी का है भाई ये ज्यूक बार 9000 प्रो डॉल्बी। प्लीज कैमरामैन दिखाइए एक बारी कि डब्बे के साथ बहुत जाती हुई है भाई, किसी ने सीधा एक घुसड़ मार दिया इसके अंदर। यार चलो यार ये बातें तो होगी, एक बारी आपको बॉक्स पे स्पेक्स पढ़ा देता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं भाई टोटल आउटपुट है इसकी जो पावर आरएमएस है वो है 120 वॉट्स। मैक्स सपोर्ट जो रहेगा पेन ड्राइव का 32 GB। प्रोडक्ट डायमेंशन ये है। तो आप एक बार पॉज करके वीडियो अपने आप कन्वर्ट करके देख लेना कौन क्या है, ठीक है। और ये 7 किलो तक का वेट है इसका। और इसमें क्या क्या मिलेगा भाई हमको? साउंड बार, सबवूफर, पावर कॉर्ड, रिमोट कंट्रोल, इनपुट केबल, वॉल माउंट, यूज़र मैनुअल। चलो, और भाई इससे बताऊं, ये बॉक्स ऑलरेडी ओपन हो चुका है क्योंकि फ्लिपकार्ट ओपन बॉक्स डिलीवरी देता है। तो थम्स अप फ्लिपकार्ट के लिए, एक नहीं दो दो। अरे यार तुम सोच रहे होगे यार ये बंदे ने दोनों हाथ छोड़ दिए। यही तो भाई, ये तुम्हारे भाई ने नया फोन खरीद लिया जो उड़ता है। अब मैं तुम्हें बॉक्स खोल के दिखाता हूँ, प्लीज ड्रोन इधर आइए। ये देखिए भाई, ये वॉल माउंट्स हैं। ये यूजर मैनुअल, रिमोट है। इसको जरा साइड में रखते हैं, अब निकालते हैं मेन कंटेंट। भाई ये वूफर है, इसको भी खोलते हैं। ओ माय गॉड, ये तो डैमेज है, लेकिन कोई बात नहीं, चलेगा। तो इसको मैं रख लूँगा। अब आया तो भाई साउंड टेस्ट तो कर ही लूँ। भाई इसको थोड़ी देर नीचे रखते हैं। वूफर पे स्क्रैचेस चल जाएंगे लेकिन साउंड बार पे नहीं चलेंगे भाई। सब ओके रिपोर्ट चाहिए मेरे को साउंड बार पे। इसको तो मैं रिपेयर कर दूंगा अपने आप। तो भाई जैसे मैंने कम्युनिटी पोस्ट में बात शेयर करी थी तुम लोगों के साथ कि ये वाला साउंड बार आ रहा है जो जितने का है भाई, सीधा 1500 रुपये लेस करके तुम लोगों को बेच दूंगा। तो अपनी बात का तुम्हें पता है भाई, जॉनी टेक थेरेपी पक्का है। अरे ओ भाई 6000 में लुक्स, प्लीज दिखाना क्या लुक्स है भाई। 6000 रुपये में ऐसी लुक्स दूसरी कंपनियों को भाई सीखने की बहुत जरूरत है। ये देखो भाई डॉल्बी ऑडियो की ब्रांडिंग, ऊपर ये बटन्स जो कि काफी सुपर प्रीमियम क्वालिटी के हैं। और दिखाना, ये कैमरे में दिख रहा अप फायर, इसमें 2 यहाँ पे और 2 यहाँ पे, टोटल 4 यहाँ पे। और सामने की तरफ है एक, ये रहा, और एक इधर है। तो मतलब टोटल 6 ड्राइवर्स हैं। एक्टिविटी की बात करें, देख सकते हैं सबवूफर आउटपुट, USB, ऑक्स, ऑप्टिकल, HDMI, ARC। यार भाई क्या लुक्स हैं यार, आ गया यार, मैं तो खुश हो गया इसे देख के। लुक्स भाई, डिजाइन के मामले में तो आग लगा रहा है। आग लगा दी मतलब बत्ती बुझा दी दूसरी कंपनियों की। तुम सोच रहे हो कि अभी क्या बोले जा रहा भाई, ऐसा ही है भाई जॉनी टेक थेरेपी। अनस्क्रिप्टेड जो मन में आता है वही बोलता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं तुम्हारे भाई ने कनेक्ट कर लिया है अपने जेब्रॉनिक्स 9000 प्रो डॉल्बी को अपने कंप्यूटर पे ना। मैंने जैसे ही ऑन करा, इसमें भाई ये देखो, इसमें लाइट्स हैं यार, इतनी प्रीमियम टच है इन चीज़ों में। मैं आपको थोड़ी रिमोट के बारे में बता देता हूँ। ये पावर ऑन ऑफ म्यूट, ये पेयरिंग के लिए जैसे, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। ब्लूटूथ पे स्विच करोगे ऑटोमेटिक पेयरिंग मोड पे चले जाता है। इनपुट में आता है इसका ऑप्टिकल, HDMI, ऑक्स एंड ब्लूटूथ। और ये वॉल्यूम प्लस माइनस, प्ले, नेक्स्ट, प्ले, पॉज, म्यूजिक, ये इक्वलाइजर्स हैं इसके म्यूजिक का, न्यूज़, मूवी, 3D, बेस प्लस, बेस माइनस, ट्रेबल प्लस, ट्रेबल माइनस। तो सबसे पहले मैं आपको एक बार ये दिखाता हूँ। ट्रेबल मैक्स जाती है 5, बेस भी मैक्स जाती है 5। वॉल्यूम कितनी जाती है मैक्स इसकी? 40 इसकी मैक्स वॉल्यूम जाती है। तो अब एक काम करते हैं, फटाफट ना साउंड टेस्ट चलाते हैं। A broken name is your mind. All the scars that
यार मतलब धीरे धीरे फैन बनाता जा रहा है बिल्कुल ही मेरे को अपना। तो अब एक काम करते हैं, एक मूवी प्ले करते हैं, वो भी मैक्स वॉल्यूम पे यार। गाइज आपको जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था, इसका जो आउटपुट पावर है जो RMS है 120 वॉट्स है और उस हिसाब से इसने परफॉर्म भी करा है। और भाई साउंड बार की क्लैरिटी मतलब एक नंबर, 10 में से 10 क्लैरिटी। और भाई नंबर दूँ ना मैं इसके डिज़ाइन को, भाई मैं मजाक नहीं कर रहा, क्या डिज़ाइन है यार इसका। क्यों नहीं खरीदा मैंने इसका डिज़ाइन यार, तुम पता है झूठ मानोगे, मैंने महंगे वाला साउंड बार खरीदा था इनका 9700 प्रो जो कि डॉल्बी एटमॉस के साथ आता है, उसमें भी इसी तरह ऊपर आते हैं स्पीकर, खरीदा मैंने। और उसका साउंड बार का डिज़ाइन भी इतना प्रीमियम, लेकिन भाई यार ये भी इतना प्रीमियम, हद है। इतने सस्ते में आधे प्राइस है यार। इसके अंदर जाली है, जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं गारंटी दे रहा हूँ आपको। अगर डॉल्बी लेना है और बजट कम है, आपका बजट है अगर मैक्स 7 और आप चाहते हो डॉल्बी लेना, तो ये मेरी तरफ से 100% रिकमेंडेड है। फ्लिपकार्ट से खरीदना, ओपन बॉक्स डिलीवरी मिलेगी और आपको सेफ भी रहेगा। तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में, और इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय।